So hey what's up guys ଜୟ ସମଲେଇ ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ କେମିତି ଅଛ ପିଲାମାନେ ଆଉ ଆମେ ଏଇଟା କାହିଁ ଯାଉଛୁ ଆଜି କାହିଁ ଯାଉଛୁ କିନକେ ଯାଉଛୁ କାହିଁ ଯାଉଛୁ ଇ ସବୁର ପ୍ରଶ୍ନ ଯଦି ଉତ୍ତର ଯଦି ତମକୁ ଜାଣିବାର ଅଛି ତ ପୁରା ଭିଡ଼ିଓ କେ ତ ଦେଖ ଦେଖିକି ତ ଦିଅ ଟିକେ टाइम तो दियो आपण माने हमको तो मुई चिंता करी टीके गाड़ी चलाली हेंता मुई पहुंची गली झारसुगुड़ार रिलायंस डिजिटल मोबाइल तो इनो मुई कांजे अटकली तमे ईटा जानबार के चाहू छो आ मी बताबार के चाहू छे तो इनो मुई अटकी छे आईफोन रो तार गीजार और तार कनेक्शन गेनबा लागी मोला रेंगार छुआ ଇ ଗୋଟେ ଜିନିଷକେ ଘିନବା ଲାଗି 2000 ଟଙ୍କା ଦେଲି ଆଉ ଇ ବରମସିଆ ଗାଡ ଛୁଆ ମାନେ ତାଙ୍କର ଘରୁ ଝାରସୁଗୁଡାକେ ଆଇବାର ଲାଗି ଏତକି ଟାଇମ ଲଗାଉଛନ୍ ଯେ ଏତକି ଟାଇମ ଭିତରେ ତ ଆମର ମୋଦି ଯେ ମେଲୋଡି ଖୋଉଛନ୍ ବାହାରକେ ଯାଇକରି ତ ଇମାନଙ୍କୁ ଧରି କରି ମୁଇଁ ବାହାରି ଗଲି ଆକେ କେନକେ ଦେଖ ଆକେ ଟିକେ ଦେଖ ଆଉ ଟିକେ ଦେଖ ଆଉ ଟିକେ ନାଇଁ ଆଉ ଟିକେ ଦେଖ ଆଉ 2 ମିନିଟ ଦେଖ ଇଟାକେ ଦେଖ ऊपर के देखो सीन के देखो तो तुम देखो ना मैं लोकेशन के पहुंची गलू तो इटा में आसी छु गुदगुदा वाटरफॉल बुली हाँ पोला टोरको पोला एनो टोरगुआ अच्छे तो आगाड़े पोला सोला किन हजी उजा गले तोरगुआ आगे खाना कहमी तोरगुआ मोटे डरबा तो ई सब बकचोटी के साइड करी तमे देख लोकेशन देख व्यू किने ना ठीक है आगे जाऊँ तो मोदी जी हमारे यहाँ पे बूटा भीतर में ठोल के उठोने के लिए थोड़ा दिक्कत हो रही है तो ठीक है पोटलिया रास्ता थोड़ा बना देते तो हमको अच्छा होता तो आ देखो व्यू तो वीडियो केनटा लागला आके श्योर बताबो आउ लाइक दे कमेंट दे फॉलो दे शेयर करबो आउ यूट्यूब रे देखु तो सब्सक्राइब करबो इटार नेक्स्ट पार्ट भी बहुत जल्दी पले आसबा आई थिंक सो काली पले आसबा तो काली लागी वेट करबो।